अस्सलामुअलैकुम व्यूवर्स, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद है बिल्कुल खैरियत से होंगे। तो व्यूवर्स, मैं तला और आप देख रहे हैं टीएस इंफॉर्मेटिव चैनल। और जैसे कि आपको पता है कि आज जो कि हफ्ता है और कल जो कि इतवार है, और हम जो कि इतवार के रेट अपडेट करते हैं। और आज जो कि तारीख है 17 नवंबर 2024 का आपको रेट अपडेट करते हैं। चले आइए चलते हैं और आप लोगों को अपडेट करते हैं। पहले चलते हैं बजरी की तरफ। बजरी पट्ठा 400 से 450 रुपये, बजरी बड़ा 500 से 550 रुपये, डफ 200 से 250 रुपये, फिंच 450 से 500 रुपये, क्रीम कॉकटेल पट्ठा 2500 रुपये, क्रीम कॉकटेल बड़ा 3500 रुपये, पल कॉकटेल पट्ठा 2000 रुपये, बड़ा 2500 रुपये, ग्रे बड़ा 2000 रुपये, लेडी गोल्डन बड़े 4 से 5000 रुपये, शाफ्टेल आउल स्टार फिंच 3500 रुपये। जो मैंने आप लोगों को अपडेट कर रहे हैं रेट, तो इन चीज़ों का जाल रेट को पर ऑर्डर है। और डफ का इतना ऑर्डर नहीं है, ना लब्बर वैरायटी के अंदर कोई ऑर्डर है। जो मुझे अपडेट मिला है वो मैंने आप लोगों के साथ शेयर करा है। मैं इस वजह से जाल रेट थोड़ा लेट लेता हूँ, ताकि आप लोगों को दोपहर के भी रेट पता चल जाएँ, क्योंकि 12 से 1 बजे के दरमियान मैं वीडियो अपडेट कर देता हूँ। काइंडली आप लोग जल्दी आइए, क्योंकि ऑर्डर पूरा हो जाता है तो रेट कम कर देते हैं। उम्मीद है वीडियो अच्छी लगी होगी आपको। अगर अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर दिएगा, और बेल आइकन को ज़रूर दबा दिएगा, ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। फ़ी अमानिल्लाह, अल्लाह हाफिज़।